हनुमानगढ़ के टीबी क्षेत्र में एक प्रस्तावित एथेनॉल फैक्ट्री के खिलाफ चल रहे आंदोलन की तरफ आकर्षित करना चाहता हूं। सभापति महोदय, राजस्थान के टीबी में प्रस्तावित एथेनॉल फैक्ट्री के खिलाफ चल रहा आंदोलन बिल्कुल जायज है, क्योंकि जिस धरती ने अनाज दिया, पानी दिया, जीवन दिया, उसी धरती पर एक ऐसी फैक्ट्री थोपने की कोशिश की जा रही है जो पानी को जहर, हवा को धुआं और मिट्टी को केमिकल बना सकती है। मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि हनुमानगढ़ में टीबी क्षेत्र में प्रस्तावित एथेनॉल फैक्ट्री का अपशिष्ट से मिट्टी और फसलों पर प्रतिकूल असर पड़ेगा, साथ ही भूजल प्रदूषण का खतरा बढ़ेगा। और इस क्षेत्र में पहले ही पानी की गंभीर समस्या, ऐसे में औद्योगिक प्रदूषण स्थिति और बिगड़ सकती है। साथ ही रासायनिक प्रक्रियाओं से निकलने वाले धुएं, गैसों से स्वास्थ्य जोखिम बढ़ सकता है। और सबसे बड़ी बात, इतने बड़े प्रोजेक्ट पर लोगों की राय लिए बिना निर्णय लेना लोकतांत्रिक भावना के खिलाफ है। सभापति महोदय, एक मिनट, मेरी डिमांड है कि कल 5000 किसान इकट्ठे हुए और पुलिस ने वहां लाठीचार्ज किया और 50 किसान घायल हुए और कांग्रेस पार्टी का एक विधायक भी घायल हुए। मैं कांग्रेस पार्टी से भी आग्रह करना चाहूंगा, क्योंकि मैं इंडिया अलायंस से आता हूं, इसलिए मेरी ड्यूटी है कि राजस्थान में जहां भी किसान पे अत्याचारों को मैं पहले बोलूंगा और कांग्रेस पार्टी भी इस मामले को सदन के अंदर उठाए। कितना बड़ा मामला सभापति महोदय कि कलेक्टर एसपी को एपीओ करना चाहिए। गोलियां चली किसानों पे और एथेनॉल फैक्ट्री के अंदर राजस्थान के हमारे किसी केंद्र के मंत्री का नाम भी आ रहा है।